तो हम पहुंच चुके हैं इनका फ्रिज देखने, जो कि LG का है। अब इसमें देखते हैं प्रॉब्लम क्या है। पहले आगे से खोल के देखते हैं, फिर पीछे इसको चेक करेंगे। आगे से कहीं छेद वगैरह तो नहीं ना कर दिए हैं, उसको लेकर के चेक किया और वहाँ का सब कुछ ठीक। जब इनके पीछे चेक किया तो ओवरलोड इनका ख़राब निकला। इससे पता चलता है कि इनका कंप्रेसर ख़राब है। और फिर भी हमने सर को मीटर से चेक करके बताया और दिखाया, उनको भी संतुष्टि हो सके। अगर उनका मन होगा तो कंप्रेसर बदलें, ठीक, या फिर नहीं बदले। देखिए ये शॉर्ट है, कंप्रेसर इनका शॉर्ट है। कंप्रेसर चेंज करने का सजेशन हमने दिया है, अब उनकी मर्जी। जब इनका कंप्रेसर बदलेंगे ज़रूर वीडियो अपलोड करेंगे।